अगर बहुत पुरानी खांसी है आपको तो हमारे ये फार्मूले नोट कर लो। घरेलू फार्मूले हैं 20 बादाम और 1 जायफल, इसके अलावा 50 ग्राम दखनी मिर्च और 250 ग्राम शहद। इन्हें तीनों चीज़ों को पीस कर 250 ग्राम शहद में मिला लो और आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच शाम नहर मुँह लेना शुरू कर दो। और जिसको ज़्यादा खांसी कभी भी उठे तो उस समय भी थोड़ा सा चाट सकते हैं। इंशाअल्लाह 1 हफ्ते में खांसी आपकी नॉर्मल हो जाएगी।